मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव का नागपुर दौरा है। उनके दौरे से जुड़ी एक बड़ी खबर आप तक साझा कर रहे हैं। नागपुर में स्थानीय कार्यक्रम में शामिल होंगे मुख्यमंत्री। कफ सिरप से बीमार बच्चों को देखने पहुंच सकते हैं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव। ये बड़ी खबर आप तक साझा कर दें। नागपुर में स्थानीय कार्यक्रम में शिरकत करेंगे मुख्यमंत्री। इसके साथ ही देखिए, जिन बच्चों का अस्पताल में उपचार जारी है, जिन बच्चों ने कफ सिरप पिया था, उन बच्चों से मुलाकात करने के लिए मुख्यमंत्री आज पहुंच सकते हैं। और ये फिलहाल जो जानकारी है वो सामने आ रही है। तो बड़ी खबर आप तक साझा कर रहे हैं लगातार मुख्यमंत्री का नागपुर दौरा। साझा कर रहे हैं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव के नागपुर दौरे को लेकर। इसके साथ ही आपको बता दें, देखिए, मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव का जो नागपुर दौरा है वो कई मायनों में खास माना जा रहा है, क्योंकि नागपुर में अभी भी ऐसे कई बच्चे हैं जिनका उपचार जारी है। बच्चे अभी भी वेंटिलेटर पर हैं और ऐसे में अपनी जिंदगी और मौत के बीच की जो जंग है ये बच्चे लड़ रहे हैं। स्थानीय कार्यक्रम में शामिल होंगे मुख्यमंत्री। ये भी जानकारी, कफ सिरप से बीमार बच्चों को देखने पहुंच सकते हैं। जिन बच्चों ने कफ सिरप पिया उन बच्चों से मिलने भी पहुंच सकते हैं मुख्यमंत्री मोहन यादव। तो सीएम मोहन यादव का नागपुर दौरा काफी खास और महत्वपूर्ण माना जा रहा है। नागपुर में देखिए, स्थानीय कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। कफ सिरप से बीमार बच्चों को देखने पहुंच सकते हैं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव। ये बड़ी जानकारी आप तक साझा कर रहे हैं। तो मुख्यमंत्री का ये दौरा काफी खास माना जा रहा है। जो बच्चे कफ सिरप पीने के बाद बीमार हुए थे, जो कफ सिरप से पीड़ित हैं बच्चे, उनका नागपुर में फिलहाल अस्पताल में इलाज जारी है। 8 से 10 इन बच्चों की संख्या है। कई बच्चे ऐसे हैं जिनकी मौत भी हो चुकी है और अब बच्चे जो अस्पताल में भर्ती हैं, आज मुख्यमंत्री उनसे मिलने पहुंच सकते हैं। ये खबर सामने आ रही है। हाल फिलहाल में जिस तरह से हमने देखा, डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ला उन बच्चों से मिलने पहुंचे थे, बच्चों का हालचाल जाना था। और ज्यादा जानकारी साझा करेंगे संवाददाता अंकित हमारे साथ भोपाल से लाइव जुड़ चुके हैं। अंकित, बच्चे अस्पताल में भर्ती हैं जिन्होंने ये कफ सिरप पिया था। कफ सिरप पीने के बाद बच्चों की तबीयत बहुत खराब हो गई थी। दोनों बच्चों की किडनी फेल हो चुकी थी और कई बच्चे ऐसे हैं जिनकी मौत हो चुकी है। कई बच्चे वेंटिलेटर पर अस्पताल में भर्ती है। लेकिन जानकारी के अनुसार आज मुख्यमंत्री उनसे मिलने पहुंच सकते हैं। क्या अपडेट? जी बिल्कुल, यदि हम बात कहें तो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव लगातार इस पूरे मामले को लेकर चिंतित दिखाई दे रहे हैं। लगातार वो तमाम स्वास्थ्य विभाग के उन जिम्मेदार अधिकारियों से चर्चा कर रहे हैं और बच्चों के बेहतर इलाज के लिए कोशिश करते नजर आ रहे हैं। जैसे यदि हम बात करें, जो कफ सिरप पीने से जितने भी बच्चों की मौत हो गई है, तो उनके परिजनों को संवेदना देते हुए नजर आए थे। उनके दुख में शामिल हुए थे डॉक्टर मोहन यादव, प्रदेश के मुख्यमंत्री, और उन्हें 4-4 लाख रुपए की आर्थिक सहायता दी थी। उसके बाद जो बच्चे गंभीर रूप से घायल हैं उन्हें तत्काल नागपुर एडमिट करवाया गया और उसके बाद खुद स्वयं मुख्यमंत्री मोहन यादव जी ने जो है एक टीम गठित करी, स्पेशलिस्ट डॉक्टरों की टीम गठित करी, उन बच्चों की देख रेख के लिए उन्हें नागपुर पहुंचाया। हालांकि जिन बच्चों की ज़्यादा क्रिटिकल स्थिति थी, जो ज़्यादा गंभीर थे, हालांकि उनकी तो मौत हो गई, लेकिन अब जो बच्चे बचे हैं उन्हें बेहतर इलाज मिल पाए, अच्छे से अच्छा इलाज मिल पाए, उसकी कोशिश जो है प्रदेश के मुख्यमंत्री करते नज़र आ रहे हैं। वही आज तमाम दौरे कैंसिल करके उन्होंने सबसे पहला दौरा अपना नागपुर का रखा है और नागपुर में पीड़ित जो बच्चे हैं, जो गंभीर रूप से जो घायल हैं, उन बच्चों के परिजनों से मिलेंगे, वहां डॉक्टरों से मिलेंगे और उसके बाद डॉक्टरों से मिलकर उनका हाल जानेंगे कि क्या व्यवस्था हम और कर सकते हैं बेहतर, जिससे जो बच्चे अब घायल हैं उन्हें जल्द से जल्द ठीक किया जाए। सब इलाज के बारे में जानकारी लेंगे, तमाम उन्हें कौन सी दवाइयाँ दी जा रही हैं उसके बारे में निरीक्षण करेंगे। तमाम हर तरीके से, हर एंगल से जो है आज मुख्यमंत्री इस पर विशेष रूप से चर्चा करने वाले हैं। उसके बाद जो घायल बच्चे हैं उनके परिजनों से मिलेंगे, उन्हें भी संवेदनाएं देंगे कि किसी तरीके की उन्हें परेशानी ना हो। मध्य प्रदेश सरकार उनके साथ है और खुद देख रहे हैं हम कि डॉक्टर जो मुख्यमंत्री हैं मोहन यादव जी,
वो लगातार लगे हुए इस केस पे अपनी नज़र बनाए हुए तमाम कामकाज के साथ, क्योंकि देखना होगा कि मध्य प्रदेश में लगातार हम देख रहे हैं कि निवेश को लेकर मुख्यमंत्री जो है बिल्कुल अंकित, अपना मुख्यमंत्री काम डॉक्टर दिखाते मोहन नजर आ यादव रहे नजर हैं। बनाए हुए हैं, लेकिन अंकित क्या जानकारी है, कब तक मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव नागपुर पहुंचेंगे, कब बच्चों से मुलाकात करेंगे और कितने बच्चे ऐसे हैं जिनकी मौत हो चुकी है, क्या कुछ फिलहाल आंकड़ा बना हुआ है और कितने बच्चे अभी घायल हैं, वेंटिलेटर पर हैं, अस्पताल में भर्ती है? जी, यदि हम बात करें तो लगातार हम देख रहे हैं कि मौतों के आंकड़ों में जो है वृद्धि होती जा रही है। लगातार जैसे पहले जो आंकड़े कम थे, पहले 9 थे, 10 थे, फिर 12 हुए, 14 हुए, 18 हुए और कल तक ये आंकड़े 20 पर पहुंच गए हैं। उसके बाद यदि जो वेंटिलेटर पे बच्चे हैं, लगभग 6 बच्चे जो है अभी वेंटिलेटर पे। यदि हम बात करें तो 10:30 बजे जो है बीसीसी के माध्यम से श्री कृष्ण गुरुकुल शिक्षा यात्रा का सबसे पहले समापन करेंगे। उसके बाद 11:35 पर भोपाल से नागपुर के लिए जो है उड़ान भरेंगे मुख्यमंत्री और सीधे नागपुर पहुंचकर और सीधे सारे कामकाज छोड़कर सबसे पहले अस्पताल पहुंचेंगे। अस्पताल में जो बच्चे हैं, अभी जो नवनिहाल बच्चे जो भर्ती हैं, उनके परिजनों से मुलाकात करेंगे और उसके बाद वो नागपुर से सीधे मुंबई के लिए उड़ान भरेंगे। ठीक है अंकित, बहुत बहुत शुक्रिया आपका जानकारी साझा करने के लिए।